संतरे के बीजों को निकालकर छिलके समेत पूरा संतरा पीस करके बालों में लगाने से इतना अच्छा हेयर कंडीशनिंग होती है जो बाज़ार में मिलने वाले किसी भी हेयर कंडीशनर से उत्तम होती है और बिना किसी दुष्परिणाम के आपके बालों की कंडीशनिंग हो जाती है और बिना खर्च के हो जाती है। तो संतरा जो है हेयर कंडीशनिंग के लिए भी सर्वोत्तम है। उपयोग करके देखें। धन्यवाद।